Hello everyone, so today in this video we are going to do the cough management. Okay, so we're gonna do the classification. So we're gonna divide the treatment for the cough into classes: the non-productive cough and the productive cough. And first we'll do the mnemonic, and after that we're gonna do the ड्रग्स सेपरेटली. ओके, सबसे पहले होता क्या है कि हमारे पास ये निमोनिक जो मैंने बनाया है, यह है कैलिफोर्निया, पांडा और डीएमई. ठीक है, कैलिफोर्निया, पांडा, डीएमई. तो सबसे पहले नॉन प्रोडक्टिव कफ है. ठीक है, नॉन प्रोडक्टिव कफ के लिए आप कैलिफोर्निया, पांडा याद रखना है. तो कैलिफोर्निया से सी से हमारे पास आएगा कोडीन, पी पांडा की पी से फॉलकोडीन, फिर पांडा की पी के ऊपर 2 है ना. ठीक है, तो उससे आएगा पिनॉक्सडाइजीन, फिर ए से कुछ नहीं है, एन से हमारे पास नोस्कपीन आ जाएगा, डी से हमारे पास डेट्रोमेथासोन आ जाएगा, ए से एंटीहिस्टामिन आ जाएगा. ठीक है, ये हो गया. फिर इसके बाद प्रोडक्टिव कफ के लिए हम लोग डिमल्सन्स यूज़ करते हैं. ठीक है, तो उसमें हमारे पास आएगा डी एम ई. तो सॉरी, प्रोडक्टिव कफ में हम लोग जो निमोनिक यूज़ करेंगे वो होगा डीएमई. ठीक है, डी एम और ई. ठीक है, डिमल्सन्स, म्यूकोलिटिक्स, एक्सपेक्टोरेंट्स. ठीक है, डिमल्सन्स में हमारे पास आएगा सिरप हो सकता है, लिकोराइस हो सकता है, इसके अलावा लेजेंजर्स वगैरह हो सकते हैं, लिंक्यूसेस वगैरह हो सकते हैं. ठीक है, अब म्यूकोलिटिक्स में ब्रोमैक्सिन हो सकती है, या हमारे पास एस्टाइलसिस्टीन हो सकती है, कार्बोसिस्टीन वगैरह हो सकते हैं. ठीक है, और जो एक्सपेक्टोरेंट्स है ना, तो उसमें हमारे पास सोडियम पोटेशियम सिट्रेट हो सकती है, NH3Cl वगैरह हो सकता है, पोटेशियम आयोडाइड वगैरह हो सकता है. दैट्स इट. निमोनिक दोबारा बता देता हूँ: कैलिफोर्निया, पांडा और डीएमई. दैट्स इट. थैंक यू. ये आप लोग स्क्रीन शॉट लेना चाह रहे हैं तो आप लोग ले लें. थैंक